कहाँ से आप? हम रक्षा और नेपाल से। तो इनका ट्रीटमेंट कराने के लिए आए थे, तो 3 दिन हमने ट्रीटमेंट दिया। तो कैसा है आप बताइए? आपको पहले से तो खैर बहुत सुधार है। बहुत सुधार है। बहुत कुछ है, आप बहुत ज़्यादा वीकनेस थी पैरों में, जिसकी वजह से पावर जनरेट नहीं होती थी, चलने में दिक्कत होती थी। तो अब 3 दिन के अंदर कैसा लग रहा है आपको? बहुत ठीक। बहुत ठीक लग रहा है। पावर आने लगी है पैरों में? पहले से ठीक। पैरों में वीकनेस होने लगी थी, जिसकी वजह से पैरों में बैक पेन की प्रॉब्लम थी, इसमें से हुई थी। तो और लोग जो इस समस्या से जूझ रहे हैं, अभी हमने और बताया जैसे जैसे आपको जो करना है वो करिएगा, देखना बहुत जल्दी आपकी जो पावर है वो प्रॉपर आ जाएगी। और लोगों के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? हम तो यूट्यूब देख के आपको यूट्यूब से हम देख कर आए थे। हम जी। ये कहेंगे कि जो दूसरा जगह ट्रीटमेंट ले रहे हैं हाँ। वो देखे और आए। यहाँ की ट्रीटमेंट बहुत बढ़िया है। कोई हाँ, तरह की कोई परेशानी? कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, तो आप आ सकते हैं, और कोई दिक्कत हो तो दोबारा भी कभी हम जब कोई वो दिक्कत नहीं है, आ सकते हो और दिखा भी सकते हो। जैसे हमने बुलाया है आपको उस टाइप का आना पड़ेगा। ठीक है। ठीक है, ठीक है। और कुछ आपको कहना है? ना सब ठीक है, पहले से तो खैर बहुत सुधार है। अच्छा। बहुत मेरे को विश्वास हुआ। जी। यूट्यूब पर देखा आपका चैनल, सब्सक्राइब किया, हर वीडियो को लाइक भी किए, अच्छा। आप मैसेज भी किए। जी। आपने बोला जो डायरेक्ट आ जाइए यहीं पे, जी जी जी। तो खुश हैं आप पूरी तरीके हाँ, से? पूरे तरह से हम खुश इतनी हैं। दूर आना बेकार तो नहीं हुआ? नहीं, बेकार नहीं हुआ। पैसा भी जो भी लगा कोई ये नहीं हुआ, सब जी। बहुत अच्छा से हो गया। जी जी। बस बहुत पहले से तो 80% सुधार है। जी जी, अभी देखा अभी जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे दिन तो और आपको इम्प्रूवमेंट लगना शुरू हो जाएगा। लगना फिर एक बार हम और आएंगे, आपसे हाँ। मिलेंगे, ठीक हो जाएगा, फिर भी आएंगे। हाँ, हाँ, बिल्कुल। फिर एक बार जरूर आपसे आकर मिलकर जाएंगे। जी।